हेलो मिस्टर पंचम, प्लीज़ पिक अप द कॉल। पंचम जी, आपके चाहने वाला का कॉल आया है। कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए, देख लीजिए कोई आपसे अर्जेंट बात करना चाहते हैं। पंचम जी, आप जहां में कृपया कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। कोई आपको बहुत ही अर्जेंट कॉल किए हैं। मिस्टर पंचम, प्लीज़ पिक अप द कॉल। जल्दी से कॉल उठाइए, नहीं तो कॉल कट जाएगी। कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। पंचम जी, प्लीज़ रिसीव द फ़ोन।